अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। वेलकम करता हूं मैं आपका अपने वीडियो में। फाइनली द वेट इज़ ओवर एंड टुडे आई विल शो यू द हार्वेस्टिंग प्रोसेस ऑफ द wheat. Okay, today is a really sunny day and in this sunny day we will show you the harvesting process of wheat. As you can see the wheat around me, this is the cut wheat. मेरे चारों ओर देख सकते हो आप लोग, ये जो गंदम है ये कटी हुई है, कटे हुए ढेर हैं ये गंदम के, आप लोग देख सकते हो मेरे चारों ओर। कचड़िया आप लोग देख सकते हो। ये हमारे अंकल, नाम क्या है आपका? क्या? मेहदी हसन। आप लोग देख सकते हो हमारे चाचा हैं जो कैसे जड़ से उखाड़ रहे हैं इस गंदम को, हमारी देख सकते हो। फिर ये ढेर बना रहे हैं इनके, ये देख सकते हो आप लोग। तो ऐसे इनके ये जो गंदम के जो हैं ऐसे ढेर बनाए जाते हैं। और जो पक्की गंदम होती है तो उसे किसी और चीज़ से काटा जाता है, ऐसे जड़ से उखाड़ा नहीं जाता, उसे काटा जाता है। ये हमारी गंदम पड़ी हुई है, ये इन्होंने पहले से काटी हुई है, जड़ से उखाड़ी हुई है ये लोग, और ये आप लोग देख सकते हो पीछे। तो अभी आप लोगों को हम थ्रेशिंग प्रोसेस दिखाते हैं। तो अभी आप लोगों को हम थ्रेशर दिखाते हैं, वहाँ पे हमारे सामने आप लोग देख सकते हो। I will show you the harvesting. अगर हम वहाँ पे करीब जाएंगे तो हमारी जो आवाज़ है वो ठीक से नहीं आएगी, पर फिर भी मैं आपको करीब जाके भी दिखाऊंगा। पर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ, समझा देता हूँ थोड़ा। ये जो ढेर पड़े हुए हैं, ये ढेर पहले जमा करके एक साथ करके ऊपर रखेंगे, ठीक है। आप लोग देख सकते हो हमारे यहाँ पे ये जो ढेर हैं गंदम के, ये एक साथ पहले रखेंगे, फिर उसे कस के बांध के, ये जो इन्होंने बांधा हुआ है कस के बांध के, ये लोग थ्रेशर के ऊपर, ये देख सकते हो आप, कस के बांध के ये लोग थ्रेशर के सामने ही लेके जाएंगे, ठीक है। और वहाँ पे रखेंगे थ्रेशर के सामने अभी, ठीक है। अभी ये जो थ्रेशर वाला बंदा है जो थ्रेशर में गंदम डाल रहा है, आप लोग देख सकते हो, अभी उसने उठाई गंदम और डाली थ्रेशर में, ठीक है। So now we will go near the thresher and I will tell you the more process about harvesting and threshing the wheat. One question, I think you will have one question in mind, that there is smoke. There is smoke behind the thresher. What is that? I will also tell you what is that. So guys, before going near the thresher, I am asking myself, because there is a lot of dirt, so I'm asking myself, because I don't want to get dirty. Okay, now we are going. तो guys, अभी हमने अपना मुंह जो है वो ढांप लिया है, ताकि वहाँ पे जो थ्रेशर के सामने बहुत ही धुंध है, मट्टी है, बहुत सारे मतलब डर्ट है, ठीक है। और ये डर्ट क्यों है, ये स्मोक क्यों है, ये भी मैं आपको अभी बता रहा हूँ। क्योंकि ये स्मोक आबू यानी गंदम के संघों का ही है। उनमें गंदम के जो संघ होते हैं, उनमें जो साइड से कचरा होता है ना, ये वही उनका है, जिसे मैंने बताया था आपको, ये भुआं होता है, ये वही भुआं है। मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप लोग ये पूरी ज़मीन देख सकते हो, यहाँ पे पहले गंदम थी, इन्होंने ये नीचे से काट ली या जड़ से उखाड़ ली, ठीक है। वो फिर ढेर किए इन्होंने, ढेर करके जो ढेर बनाए हुए थे इन्होंने, वो ढेर फिर यहाँ पे एक साथ रखे हैं, एक बड़ा सा ढेर बनाया हुआ है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। फिर ये जो बंदा है थ्रेशर के सामने खड़ा हुआ है, ये बंदा गंदम डाल रहा है इस थ्रेशर में, ओके। हाँ, आपके मन में जो सवाल था ये स्मोक का, धुंध का, धुएँ का, ये क्या है? ये जो साइड से कचरा होता है गंदम में, ये वही है जिसे हम सिंधी में बुलाते हैं। ये
यहाँ पे बहुत जमा हो रहा है जो कि भैंसों को दिया जाता है। आप लोग देख सकते हो ये हमारा बहुत जमा हो रहा है एक साथ, और ये भैंसों को फीडिंग एज अ फीडिंग दिया जाता है। ओके, ये बह है, ये पूरा का पूरा बह। ये भी आप देख सकते हैं, ये जो आपका साइड पे कचरा था ये वही है। और ये हमारा अनाज है, ये है हमारा अनाज यानी गंदम। यहाँ पे गंदम जमा हो रही है, यहाँ पे गंदम अलग हो रही है, अलग हो के यहाँ पे ये लोग इकट्ठा कर रहे हैं। थोड़ी ज्यादा बुका था क्यों? बुका क्यों? बुका क्यों थोड़ी? नहीं, हाँ जलेबी हो। बस मेहरबानी। ये आप लोगों ने देखा बस आने का टाइम मुझे। ठीक है। Now, as you can see, the process is completely over, and here is the feeding of buffaloes. I'm showing you. Here is the feeding of buffaloes, which is called bah in Sindhi. In our Sindhi. अभी इनका जो है मेजरमेंट प्रोसेस चल रहा है कि कौन सी बोरी में कितना किलो है, ये लोग नाप तोल कर रहे हैं। अभी आप लोग देख सकते हो कैसे ये लोग अनाज की नाप तोल कर रहे हैं। और ऐसे होता है हमारा थ्रेशर अंदर से, आप लोग देख सकते हैं। अगर इसमें कुछ भी डाला जाए तो वो बिल्कुल ज़र्रा ज़र्रा हो जाता है, आप लोग देख सकते हो। You can say that this thresher is a machine. This thresher is a machine, threshing machine for separating the wheat into grain and that bah. And it is transferred from one place to another place by this tractor through an attachment. You can see this is the attachment between the thresher and the tractor. Hello. So, shall we go on this tractor or by our foot? This is Ramzan and I should save my energy. Guys, आप लोग देख सकते हो कि मैं ट्रैक्टर पे राइड और एंजॉय कर रहा हूँ। गाइस, आप लोग देख सकते हो कि आज का ब्लॉग हमारा कंप्लीट हो चुका है और मैं अपनी जो है घर इस ट्रैक्टर पे जा रहा हूँ। आप लोग क्लियर देख सकते हो और उम्मीद है आपने मेरा आज का ब्लॉग एंजॉय किया होगा। तो सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाना और लाइक भी करना। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।